फैक्ट नंबर 1, सबसे महंगा पिज्जा 8.3 लाख रुपए का था, जिसे बनाने में 72 घंटे लगे थे। फैक्ट नंबर 2, शहद अकेला ऐसा फूड है जो कभी खराब नहीं होता। फैक्ट नंबर 3, एवोकेडो ऐसा फ्रूट है जिसमें सबसे अधिक प्रोटीन पाया जाता है। फैक्ट नंबर 4, केला खाने से मानसिक तनाव कम होता है। फैक्ट नंबर 5, दुकान से खरीदा गया 100% रियल ऑरेंज जूस 100% आर्टिफिशियली फ्लेवर्ड जूस होता है। फैक्ट नंबर 6, एक्चुअली में केला एक बेरी है जबकि स्ट्रॉबेरी नहीं होती। फैक्ट नंबर 7, आज से 40 साल पहले मुर्गे के मांस में 266% अधिक वसा और 33% कम प्रोटीन पाया जाता था।